ज्यादा ओवर एक्टिंग नहीं करना मेरे साथ ड्रामा। नहीं अब गंदगी कर रही। सर्दी हुआ है हमको, कोई थोड़ी ना बदन में मेरा गू लग गया है। देख रही हूँ मेरा आवाज ऐसा है, मेरा तो आवाज लता मंगेशकर के तरह था। कसम खुदा की नाक से ब्लड आ गया। हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो कैसे हैं आप लोग? मैं भी बहुत अच्छी हूँ अल्हम्दुलिल्लाह से। और आज मैं जो प्रैंक जारी हूँ करने के लिए अपने सब्सक्राइबर के डिमांड पर, मैं यहाँ पे मेंशन कर दूंगी कि वो कौन से सब्सक्राइबर हैं जिन्होंने मुझे सजेस्ट किया था कि ऐसे काफी लोग हैं जो मुझे बहुत अच्छा सजेशन देते हैं कि आप ये प्रैंक बनाइए, वो प्रैंक बनाइए। और मैं कोशिश भी करती हूँ कि मैं उनका जो विश है वो पूरा करूँ। मुझे बहुत अच्छा लगता है आप लोग कमेंट करके मुझे सजेस्ट करते हैं। तो वो कहते हैं ना कि मौके पे चौका लग जाना, तो बस वही हाल हुआ है मेरे साथ कि तबीयत मेरी कुछ दिनों से ठीक नहीं चल रही है। तो मैंने सोचा कि क्यों ना आज मैं स्नेजिंग प्रैंक कर ही लेती हूँ, क्योंकि मुझे सर्दी भी हुई है जैसे कि वेदर की वजह से। तो बस जा रही हूँ अपनी बेटी के साथ स्नेजिंग प्रैंक करने के लिए। वीडियो पे बने रहिएगा, लाइक जरूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, और अगर नए हैं चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। ला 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 ज़ैरा, बात सुनो मेरा। तो मेरे इयरिंग क्यों टान रही है? तुमसे एक इम्पोर्टेंट बात करने के लिए आई। इयरिंग नहीं टाने, तुम्हारा हेडफोन टाने हैं, कान में जो भोपू लगा के रखी हो वो। बोलने से बातें नहीं सुन रही हो। सुनो मेरा बात। क्या? देखो इधर, एक बात जाने कहने के लिए तुमसे। उधर मुंह करके खांसी है ना जी बहन। खास थोड़ी रहे हैं, जो ठीक आया है। कर रही है तो जोर पे टांगी आप मेरा कान। A few moments later. गला भी देख रही हो कैसा भारी हो गया, आवाज बैठा जा दिखा रहा है। लीजिए, रात को तो 9 बजे बैठते ही अपने जैन। क्या कर रही? तो उधर मुंह कवर करके अल्लाह। ठीक है, तुम क्या करें? तुम तो ऐसा डर रही हो जिस तरह तुम्हारा। हाँ तो जर्म्स है, तो चल रहा है तुम्हारे ऊपर। मेरे मुंह को भी हो जाएगा। तो चल रहा है क्या? हाँ क्या बोला तूने? पूरा जर्म्स आप फैला रही हैं, गंदगी कर रही हैं। शाबाश बेटा। गला एकदम बैठ गया मेरा, सीना भी भारी हो रहा है। गर्म पानी से तो की थी, ठीक नहीं हुआ थोड़ा सा भी। लग रहा तुमको? आवाज देख रही हो मेरा आवाज ऐसा है, मेरा तो आवाज लता मंगेशकर के तरह था। लग तो नहीं रहा आपका आवाज सर्दी वाला। पूरा से बोल रही है सर्दी हुआ है, गागल किए, कुछ भी तो नहीं लग रहा। सुबह से नहीं बोल रहे हैं, एक हफ्ता से ना बीमार है, दिख नहीं रहा है। लेकिन आज सुबह से आपको ज्यादा ही सर्दी हुआ है, सर्दी हो रहा है। ठीक तो नहीं रही अभी आपका, ठीक शुरू पता नहीं, आज दोपहर से भी। तोबा तोबा। क्या तोबा तोबा? तुम्हारा नहीं होता है? अच्छा, हमको सिखा रिया है। सारा आप दुनिया तीनों का क्या होता है। करते हैं क्या? अच्छी मम्मी अच्छी। क्या अजीब बदतमीजी है। क्या बोला तूने? हैंकी ने उसी में दुपट्टा में पोंछ रही है। या अल्लाह, नाक खुजला रहा है मेरा बहुत। बैठो ना, कहाँ जा रही हो? नहीं हम नहीं बैठे। अरे सुनो तो मेरा बात। देखो गला में इतना प्रॉब्लम है, गला में इतना प्रॉब्लम है और चिल्वा भी रही है हमको। नाक सुड़ कर रहा है मेरा, लग रहा है पूरा नाक बह रहा भी है। अब बहना शुरू हो जाएगा, अभी बह नहीं रहा है। हैंकी लेकर आई हो, सो स्वीट। इतना मेरा ख्याल रखती हो। बहुत। इधर बैठो ना, उधर क्या कर रही हो? नहीं अच्छा, तुमसे एक बात कहना चाह रहे थे, सुनो। सोच रहे थे तुमसे एक बात करने के लिए, करें? इतना तुम मेरा ध्यान रखती हो। कुछ नहीं। सर्दी हुआ है तो जबरदस्त, हमको सर्दी कहाँ से हो गया? नाक तो खुजली हो रहा है, चुन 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 कर रहा है ना। सुनो, छूइए मत, दूर से बात करें। ज्यादा ओवर एक्टिंग नहीं करना मेरे साथ ड्रामा। नहीं अब गंदगी कर रही। सर्दी हुआ है हमको, कोई थोड़ी ना बदन में मेरा गू लग गया है।
जी बहुत बड़ा ड्रामा है यार। हाँ हम बोल रहे थे ना, तुमसे एक बात कहना है, सुनोगी ना पहले बात? अबे जल्दी बोल। हाँ सुन रहे, पूरा मेरा फोकस आप ही के बात पे बोलिए। तेरी प्यारी प्यारी बातें मुझे समझी? बहुत गलीज है मम्मी, गलीज? हाँ और नहीं तो क्या, सर्दी तो सबको कॉमन है तो क्या हुआ, सबको फैलता है। आप मेरे मुंह पे आके छींक रही है, हम बीमार पड़ेंगे आप बीमार पड़ेंगे तो कौन देखेगा? शाबाश बेटा। किसको कौन देखेगा? नानी बोलती है ना, ऊपर देखने से या लाइट में देखने से तो छींक आ जाता है। पता है इस रिया ने या नेहरू को देखे तो क्यों देख रही है? हमको फील हो रहा है कि कुछ अच्छी यार नहीं बैठेंगे हम, जो बात करना है थोड़ा सा राहत मिला हमको। तुम हमसे दूर क्यों जा रही हो? तुम मेरी बेटी हो, तुम मेरे साथ हो, तुम मेरा सुख दुख का साथी हो ना। समझ रहे हो? जबरदस्ती वाला दुख देना चाह रही हैं आप को नहीं बैठ मत करके। अच्छी पीछे ही नहीं छोड़ी होता। चिकते चिकते बर्बाद हो गए। आँख से पानी, नाक से पानी सब गिर रहा है मेरा तो। सब क्या देखना पड़ रहा है? सुनो ना यार, इधर मुंह क्यों उठा करके बैठी हुई हो? छोड़िए मेरा। अरे यार सुनो ना, मेरी बात तो सुनो। हमको मत अच्छी तो छिपते छिपते हम मर जाएंगे। वाह क्या एक्टिंग कर रहा है। सही में नाक मेरा जल रहा है अंदर से बहुत। सुनो ना, इधर आओ ना। नहीं हमको छूइए मत। अच्छा नहीं छुएंगे, इधर आकर के बैठो, बात तो सुनो मेरा। नहीं अब दूर रह खाली के सुख का साथी, दुख का साथी नहीं। दुख का साथी क्या, दुख का साथी गंदगी फैला रही है आप। क्या गंदगी फैला रही है? मेरी तबीयत खराब है, सर्दी को हुआ है। नहीं हमको अच्छा नहीं लगता, हमको सर्दी होता है खास, तो हमको बहुत पसंद नहीं, मत किया करिए। सर्दी तो है तो क्या बात है, यहीं से बोलिए ना, आपको खड़े तुम बैठो, बात नहीं करना हम है ऐसे ही तुमसे, खड़े सबको बैठो। हमको अच्छा नहीं लग रहा है, मेरा तो सर्दी से लग रहा है कि सर एकदम हट गया है। हम ऐसे ही खड़े रहेंगे, आपको जो बोलना है आप बोलिए। बता, बुला रहे ना तुमको, प्यार से बुला रहे, आ जाओ, वरना हमको जबरदस्ती भी आता है करना। खत्म, बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया। शराफत से आके बैठ जाओ। वहाँ नहीं, हम यहाँ बैठेंगे। ठीक है बैठो। क्यों हमसे दूर भाग रही हो? क्या हुआ बोलिए ना। इतना इरिटेट क्यों हो रही हो? सर्दी से कर रही इरिटेट, हैं आप। सर्दी हमको हुआ है, इरिटेट तुम हो रही हो। बाप रे, तुमसे ऐसा भाग रही हो, लग रहा है कोई छूट का बीमारी हो गया है। हम करें तो करें क्या, बोले तो बोले क्या। अच्छी इधर आओ, इधर आओ। हमको कोई बीमारी हो जाएगा तो तुम तो यार हमको छोड़ दो, पीछे चली जाओगी तुम लोग। अच्छी अच्छा बात तो सुनो। प्रैंक था, प्रैंक। ये देखो प्रैंक था, प्रैंक। ये देखो कसम से हम मजाक कर रहे थे। देखो मेरे नाक से ब्लड आ गया सही में। देखो मजाक नहीं कर रहे हैं, कसम खुदा की नाक से ब्लड आ गया। तो प्रैंक कर रहे थे, सर्दी हुआ है। हाँ सच में देखो हम प्रैंक कर रहे थे, लेकिन हम ऐसा नहीं हुआ कि हमको खाली छींक आ रहा है। वो तो यूजिंग प्रैंक, हम मेरा एक फॉलोवर था, वो तुमको बोला है, आई मीन हमको बोला करने के लिए तो हम कर, लेकिन देखो ना ब्लड आ गया नाक से। जाइए धोइए, इतना महंगा पड़ा, मजाक करना, इसीलिए मजाक नहीं करना चाहिए। जाइए पानी डालिए, हम लेकर के आ रहे हैं। फ्रेंड्स सही में देखिए, मैं गई थी मजाक करने के लिए, और ये देखिए आप लोग को दिख रहा होगा स्टेन ब्लड का, मेरे नोज से रियल में ही ब्लड आ गया है। तो बाय बाय, अल्लाह हाफिज।